हेलो गाइस, वेलकम बैक इन माय न्यू व्लॉग। तो भाई इतनी देर से मैं व्लॉग डाल नहीं रहा था, तो यही बात थी कि फिर से एग्ज़ाम आ गए थे, वही छोटे मोटे एग्ज़ाम तो अभी भी ख़त्म हुए थे, मतलब आज ही। और आज मेरा सबसे बड़ी बात तो RCIT का लास्ट डे। नहीं, मैं नहीं मानता। तो चलिए आपको सबसे मिलवाते और अंतिम विदाई तो चलिए हमारे साथ घुमाते थोड़ा RCIT और मैम से मिलवाते आपको। अच्छा तो बस अभी फाइनली दीदी मेरे साथ आए नहीं थे RCIT अभी, क्योंकि उनका लास्ट कोर्स कल ही हो गया था। तो चलिए अब बच्चे मैं ही हूँ और मिलते हैं। और आप सबसे कहना चाहूँगा कि अगर जो अब ये व्लॉग देख रहे हैं, तो RCIT में से जो भी मेरे दोस्त हैं जो व्लॉग देख रहे हैं, उनको मेरा धन्यवाद तो गाइज़ आप सभी रिक्वेस्ट है, प्लीज़ हो सके तो सब्सक्राइब करिएगा और चैनल को आगे से आगे शेयर करें, क्योंकि मेहनत बहुत कर रहा हूँ पर सब्सक्राइबर बढ़ नहीं रहे। तो प्लीज़ गाइज़ सपोर्ट बनाए रखिए, सपोर्ट दीजिए, थैंक यू। तो चलिए आगे चलते हैं। और वो जो लाल वाला बटन है उसमें भूकंप लेके आओ या फिर भूचाल, मुझे नहीं पता, बस क्लिक हो जाना चाहिए। फाइनली अभी हम पहुंचने वाले हैं वासुदेव कंप्यूटर कोचिंग क्लास। थोड़ा सा दूर है तो तय करते दूरी अब तो गाइस चलते चलते कहना चाहूँगा कि हो सके ये व्लॉग शॉर्ट बने, क्योंकि छोटा सा है मतलब व्यू। तो आ चुके हैं वासुदेव कंप्यूटर कोचिंग क्लास। चलिए अंदर चलते हैं, सर मैम सबसे मिलवाते हैं आपको। ये हमारे मैम हैं जो अभी हमको पढ़ाते हैं, और सर भी है, और एक भैया है जो हमको कंप्यूटर चलाना सिखाते हैं। ये रहे भैया। और गाइस सर तो अभी शायद कहीं पे गए हैं, तो बाद में मिलाते हैं। चलिए अब हमारे साथियों से मिलाते हैं आप सबको। ये देखिए वैभव और फैज़ान। तो गाइस अभी और स्टूडेंट्स आना बाकी है, तो चलिए। हाँ बोल दे, वीडियो में जाएगा भाई। फाइनली सर आ गए। कैसे हो सर? वर्क कर रहे हैं अभी भी। हमारे HP भैया है, इनको शॉर्ट में HP बोलते हैं। कैसे भैया? और ये देखिए गाइस HP नाम है, तो यहाँ पे साइड वाले बच्चे बोल रहे हैं कि पेट्रोल पंप है। गाइस विशाल भैया ये देखिए, और अभी शायद इतने आए नहीं हैं, देखते हैं कौन कौन आता है। और गाइस अभी सर फाइनली हमसे बात कर रहे हैं, और अभी हमारी छुट्टी होने वाली। फाइनली का मतलब क्या होता है? गजब बेइज्जती है। तो सर मैं चलता हूँ, ओके बाय सर। और ये देखिए गाइस हेमंत भैया हमारे हमको कंप्यूटर सिखाते हैं। ओके सर मैं चलता हूँ, अब मिलेंगे बाद में सर, बाय बाय सर, मैं चलता हूँ अब, बाय, मिलते हैं किसी और दिन। गाइस अभी यहाँ पे राणा जी वापसी की यहाँ पे बहुत बड़ी भजन संध्या होगी, ये देखिए। तो फिर हो सके तो हम भी आएंगे लास्ट में रात को। बहुत बढ़िया व्यू आ रहा है, डेकोरेशन बहुत बढ़िया की है, और राणा जी वापसी का मंदिर बहुत अच्छा लग रहा है गाइस। ये देखिए बहुत बड़ी LED स्क्रीन, ये भी लग रही है, अभी चालू नहीं हुई है। अभी हो सके तो आने की कोशिश करूँगा रात को। लग तो रहा है कि अभी एग्ज़ाम ख़त्म हो गया तो कोई आने देगा शायद, पापा मम्मी कोई। देखिए बहुत बड़ी TV लग रही है डेकोरेशन हुआ है अभी भी, बहुत अच्छा डेकोरेशन है। गाइस सबसे मशहूर गायक कलाकार आने वाले हैं जो इधर गाएंगे, बहुत फेमस है, मतलब नाम तो मैं अभी भूल गया, पढ़ा जरूर था। देखते हैं अगर रात को आ सके तो आपको भी ले चलेंगे। देखिए गाइस जैसे पूरा रास्ता रोक रखा है, तो कोई गाड़ी आ भी नहीं रही है, और चले बीच रास्ते में चलते हैं बिल्कुल नहीं आएगी गाइस, क्योंकि इधर पूरा स्टेज लग रखा है, पूरी व्यवस्था है। और इधर से जा रहे सामने वाली लाइन से, मतलब सारा पूरा रोड अपना तो गाइस अब घर चलते हैं, चलिए। और इसी के साथ व्लॉग एंड करता हूँ। आई होप आपको अच्छा लगा होगा, और जितने भी RCIT के हमारे जो
साथी है, उनको भी अच्छा लगेगा। थैंक यू फॉर वॉच। और हाँ गाइस, प्लीज़ सब्सक्राइब करना प्लीज़, बहुत मेहनत कर रहा हूँ मैं। लाइक भी करके जाना और कमेंट भी करना कि अगर आपके कुछ वीडियो मतलब दर्शन करने हो तो हम करवा देंगे। थैंक यू। मस्त प्लान है, मजा आया। और मैं ये जो मजा है हिंदुस्तान के हर व्यक्ति को देना चाहता हूं। खत्म, बाय बाय, टाटा, गुड बाय, गया।